नमस्कार दोस्तों, अभी अपने पास ट्रैक्टर आया है सोनालिका 745। इसके अंदर क्लच प्लेट में दिक्कत है, क्लच पूरी तरह से काम नहीं कर रही है। तो अभी इसका खोल के इसका काम करेंगे, क्लच प्लेट डालें, देखते हैं अंदर क्या दिक्कत है। और आप सभी हमारे साथ जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और आगे की अपडेट आपको इसी वीडियो में दिखाएंगे, तो देखते रहिए। अभी इसमें जैक गुटका सभी कुछ लगाया जा रहा है, साइडें भरी जाएगी। इसके बाद आप देखेंगे इसके जोड़ अलग करेंगे हम। हमारे मिस्त्री जी हैं, अभी लगा रहे हैं इसके दोनों साइड जैक वगैरह वगैरह सब कुछ लगा के फिट कर रहे हैं, तो आप देखते रहिए। और ये जैक लगा रहे हैं, इसके अंदर क्लच प्लेट जल गई थी, शॉर्ट हो गई थी इसकी। अभी ये फ्राई व्हील और प्रेशर प्लेट खोला जाएगा। इसका थोड़ा फेस फ्राई व्हील का सही करवाना है, वो सही करवा के और जब क्लच प्लेट को चेक करेंगे क्या दिक्कत है क्या नहीं है, कितनी घिसी हुई है। अंदर से पूरा साफ है, ये सील वगैरह लीक नहीं है इसके अंदर। तो खोलते टाइम ध्यान रखना पड़ता है कि सील लीक होने की वजह से कई बार स्लिप करने लग जाती है क्लच प्लेट। ये इसको खोल दिया है 745 को। अभी इसका फेस फ्राई व्हील फेस लगवाना दे दिया है। इसके बाद इसकी ये फिटिंग करेंगे। क्लच प्लेट ख़त्म है, घिसी हुई है बहुत ज़्यादा, और क्लच प्लेट घिसने के कारण ये डायफ्राम भी चेंज करना पड़ेगा इसके अंदर ये भी चेंज करना पड़ेगा। पीटीओ क्लच प्लेट सही है, ओके है। इसको धो के साफ करके डाल देंगे वापस से, और बिल्कुल साफ है, ऑयल सील वगैरह लीक नहीं है। बस इतना ही काम है इसका। ये फ्राई भी तैयार हो गया है, इसे कस रहे हैं अभी। ये इसका तवा है दूसरी साइड का जहाँ क्लच प्लेट चलती है। इसकी प्रेशर प्लेट फिट करके डाल दिए, अभी इसकी फिंगरा करेंगे। ये पीटीओ की अलग होती है और मेन क्लच प्लेट अलग होती है, पीटीओ की अलग होती है। इसके अंदर गैप रहता है, नॉर्मल हम 3 सेंटीमीटर और 3.5 सेंटीमीटर के आसपास होती है, और वो कंपनी के डायग्राम से होती है अलग बोलते हैं। अभी ये कस के हम जोड़ मिला दिया है इसका। अभी हम चेक करेंगे, ट्राई मारेंगे और आपको अलग अपडेट देंगे। इसमें ये फ्री प्ले होनी चाहिए, तो इसमें पूरी है, कम ज़्यादा करके सेट कर दिया है।